नमस्कार भाइयों बहनों, मेरा नाम है शुभांकर सिंह। स्वागत है आपका मिस्टर ऑसम शो की इस नई वीडियो पे। और आज इस वीडियो में आपके सारे LG GTX से रिलेटेड जितने भी आपके डाउट्स हैं सब क्लियर करूंगा। इसको मैं आपको बताऊंगा कि बेस्ट तरीका क्या है इस फोन को यूज करने का। तो सारी चीजों के बारे में बात करेंगे, तो ज्यादा टाइम बर्बाद न करते हुए कार्यक्रम शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यार, वीडियो में 40 लाइक्स का गोल है तो प्लीज कंप्लीट कर देना। और अगर चैनल पे नए हो तो लाल वाले सब्सक्राइब बटन को मार के ग्रे कर दो। मैं ऐसे कंटेंट डेली लाता रहता हूँ। और ह्यूज शाउट आउट टू जितेश करंडवाल भाई, आपका कमेंट मतलब आपने तो पूरा एक्सप्लेन ही कर दिया कि कौन कौन से ऐप यूज करने इस फोन को बेहतरीन तरीके से यूज करने के लिए। तो भाई हैट्स ऑफ है आपको। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं वाइड व्यू ऐप के बारे में। ये ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप नीचे जाकर चेक कर लेना। वाइड व्यू आप डाउनलोड कर लीजिए, फिर आपके नोटिफिकेशन बार में एक ऑप्शन आ जाएगा वाइड व्यू का। इससे क्या होगा ना कि आपको जो भी मतलब यूज करना है कोई भी ऐप, जैसे मुझे प्ले स्टोर ही यूज करना है वाइड मोड में, तो मैं जाऊंगा, इसको क्लिक कर दूंगा तो प्ले स्टोर मतलब मेरे दोनों स्क्रीन पे इनेबल हो जाएगा। तो ये एक वाइड व्यू का मुझे एक अच्छा फीचर लगा कि आप कोई भी ऐप इनेबल कर सकते हो वाइड व्यू में। जैसे कि फिलहाल मेरी पूरी स्क्रीन वाइड व्यू में प्ले स्टोर पे हो गई, तो ऐसे आप कर सकते हो। मैं इसके और भी फीचर्स आपको आगे वीडियो में बताता हूँ। दूसरी चीज जो है भाई, काफी लोग मुझसे पूछ रहे थे यार इसमें मतलब कॉल उठाने और रखने में बड़ी प्रॉब्लम है, मतलब पहले स्क्रीन खोलो, यहाँ से उठाओ, फिर बंद करके बात करो, फिर खोलो काटो। भाई इतना कुछ नहीं करना है। जो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा बटन गूगल असिस्टेंट के लिए दिया गया है, इसी से आप कॉल पिक भी कर सकते हो, कॉल कट भी कर सकते हो। वॉल्यूम बढ़ानी है तो आप इधर ही से कर सकते हो, आपको फोन खोलने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी। पिकअप और डिस्कनेक्ट का बटन यहीं पे है, तो इसी से आप कर सकते हो। एक क्वेश्चन मुझे वीडियो कॉल से रिलेटेड भी आया था कि अगर आपको मतलब वीडियो कॉल करना है तो आप दोनों स्क्रीन का यूटिलाइज कैसे वीडियो कॉल्स के लिए कर सकते हो। तो देखो भाई, जो इसका डिफॉल्ट वीडियो कॉल ऐप वाला है उसमें तो आप दोनों का यूज कर सकते हो। जैसे अगर आप यहाँ पे वीडियो कॉल करोगे तो आपका दोनों स्क्रीन एक्टिवेट हो जाएगा। बट अगर आप कोई व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल करने लगते हो तो व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। तो इसी के लिए मैंने कहा कि आपको एक बढ़िया वीडियो कॉल के लिए बता देता हूँ। जो आपने वाइड व्यू ऐप डाउनलोड किया ना, उसे आप ऑन कर लीजिए, आपका व्हाट्सएप डबल स्क्रीन में वो हो जाएगा। उसके बाद आपको कॉल करना है वीडियो कॉल। अगर वापस ये सिंगल स्क्रीन पे जाता है तो आप फिर जाके इसमें वाइड व्यू को ऑन कर लीजिए। तो इससे क्या होगा, आपका दोनों स्क्रीन पे वीडियो कॉल वाला सिस्टम ऑन हो जाएगा। आप दोनों स्क्रीन पे वीडियो कॉल का मजा ले सकते हो। तो ये था वीडियो कॉल के लिए। तो काफी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि इसमें ऐप लॉक का सिस्टम नहीं मिला है। तो हाँ भाई, इसमें ऐप लॉक का सिस्टम नहीं मिला है आपको। आप इसमें बस अपनी गैलरी और क्विक मेमो को लॉक कर सकते हो। यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन में जाना है, फिर उसके बाद आपको कंटेंट लॉक में जाना है। आप यहाँ से अपनी गैलरी और क्विक मेमो को अनलॉक बोल रहा हूँ, बार बार लॉक कर सकते हो। तो ये बस आप इसमें लॉक कर सकते हो। आपको ऐप लॉक दूसरा कोई डाउनलोड करना पड़ेगा। और प्लीज मुझसे मत पूछिएगा कि कोई ऐप सजेस्ट करो भाई, क्योंकि देखिए भाई, इस फील्ड में थोड़ा हमारा एक्सपीरियंस कम है। मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ थोड़ा सर्च करके, बट मेरा एक्सपीरियंस उसके साथ बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए मैं नहीं करूंगा। आपको गलत एडवाइस नहीं देना चाहता मैं, और कुछ ऐप लॉक सेफ नहीं होते इसलिए भाई नहीं दे सकता, सॉरी। तो बहुत सारे फोन्स में एक इक्वलाइजर टाइप का सिस्टम मिला रहता है, पर इस फोन में एक स्टेप थोड़ा अहेड है साउंड के मामले में, क्योंकि इसको भाई बहुत अच्छे स्पीकर्स और प्लस माइक्रोफोन आउटपुट जो है इसकी काफी अच्छी है। इसमें आप अपने साउंड को पूरा एकदम एडजस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से, लेफ्ट राइट वाला पूरा, मतलब एक अपने हिसाब से जैसा आपको सुनने में पसंद है उस हिसाब से आप पूरा इसमें एडजस्ट कर सकते हो। DX 3D सराउंड में आप इसको ऑन कर दो, आपका वाइड में मतलब एक सराउंडेड साउंड आएगी, मतलब बहुत अच्छी साउंड आएगी। तो ये सारी चीजें आप इसमें मतलब साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स में जाके आप अपना कर सकते हो। तो ये भी एक सेटिंग है अगर आपको बेटर साउंड चाहिए तो। भाई इसके साथ तो चार्जिंग अडेप्टर आपको मिला नहीं, तो काफी लोगों ने मतलब अलग अलग तरीके के चार्जर यूज किए। मैं पर्सनली एम्ब्रेन का चार्जर इस वक्त यूज कर रहा हूँ। MI का कर रहा था, वो भी ठीक ठाक काम कर रहा था, लेकिन फिलहाल मैं इंडियन सपोर्टर हूँ तो इंडियन प्रोडक्ट्स को ही सपोर्ट करता हूँ। तो बेस्ट तो LG का ही चार्जर होगा। लेकिन फिलहाल के लिए आप एक गलती बिल्कुल मत करिएगा, इसमें एक ऑप्टिमाइज चार्जिंग का आपको सपोर्ट दिया गया है कि मतलब लॉन्ग टाइम के लिए आपको बैटरी पे मतलब दिक्कत ना हो, इसलिए स्लोली
स्लोली फ़ोन को चार्ज करता है, बहुत हीट नहीं करने देता फ़ोन को। तो ये एक अच्छा इसमें ऑप्शन मिला हुआ है आपकी बैटरी को अच्छे से चलाने के लिए। तो प्लीज़ इसे ऑफ मत करिए अनटिल एंड अनलेस आपको मतलब इमरजेंसी हो, बहुत जल्दी चार्ज करना हो। फ़ोन तो आपका जल्दी चार्ज होगा पर बैटरी पे इफेक्ट पड़ता है, इसलिए इसे ऑन ही रहने दीजिए। तो लोगों का और भी क्वेश्चन था डार्क थीम से रिलेटेड कि नाइट मोड भी ऑन रहता है तो भी जो आपका नोटिफिकेशन वाला है ये ब्लैक रहता है ऑफ करने के बाद भी। जैसे मैंने अगर इसे ऑफ किया तो ये पूरा तो वाइट हो जाएगा, बट ये जो चीज़ है ये ब्लैक अभी भी है। तो भाई ये ब्लैक नहीं है, ये ट्रांसपेरेंट है। असल में आप देखें तो ये ट्रांसपेरेंट है, इसके आप सी थ्रू देख सकते हो, ये बस ब्लैक टिंट में है। तो भाई इसका कलर चेंज नहीं होता। हाँ, कोई नोटिफिकेशन आती है तो वो ब्लैक से वाइट हो जाती है। जैसे अगर आपको यूट्यूब से कोई नोटिफिकेशन आई तो वो नाइट मोड में ब्लैक रहेगी और जब ऐसे आप देखोगे तो वो वाइट हो जाएगी। तो ये नोटिफिकेशन वो चेंज होता है, ये चीज़ नहीं चेंज होगी आपकी। कैमरे से रिलेटेड भी लोग काफ़ी कंफ्यूज थे कि इसमें मतलब जो सेल्फी आप लेते हो वो बहुत सॉफ्ट आ जाती है या कुछ दिक्कत हो जाता है सेल्फी में। यार तो सेल्फी में देखो यार, थोड़ा सा आपको ये जो ब्यूटी मोड है ना इसको नन पे करना पड़ेगा। फिर से शाउट आउट टू भाई जितेश, भाई गजब भाई, तुमने तो पूरा आधा रिव्यू खुद ही कर दिया। तो हाँ, ये आप इसे ऑफ कर दो, ये मतलब थोड़ा सा आपको ब्लरीनेस दे देता है, थोड़ा मतलब एक्स्ट्रा इफेक्ट डाल देता है कुछ चाइनीज फोन की तरह। तो मतलब इसे ऑफ कर दीजिएगा तो आपकी फोटोज थोड़ी रियलिस्टिक हो जाएगी। कैमरा में मुझसे लोग और भी पूछ रहे थे कि यार इसमें AR स्टिकर नहीं काम कर रहा है। यार AR स्टिकर मोर ऑप्शन में जाओगे, यहाँ पे आपको AR स्टिकर का मिल जाएगा। आप खोलोगे सीधा आपका ऐसे करके खुल जाएगा। हो सकता है कि इसको शायद गूगल से कनेक्ट करना पड़ता है, क्योंकि मुझे आइडिया नहीं है कि मैंने शुरुआत में क्या किया था, बट गूगल से शायद ये कनेक्ट होता है। तो गूगल से कनेक्ट करोगे तो आपके AR स्टिकर खुल जाएंगे, फिर आप इन्हें इंस्टॉल करो, यूज करो। तो ये AR स्टिकर का आपकी क्वेरी के लिए था भाई। बहुत लोगों को इसके मतलब फाइल्स का वो नहीं मिल रहा था, एप्लीकेशन जिसमें आप इसका फाइल्स देख सकते हो। तो फाइल्स के लिए इसमें कोई एप्लीकेशन नहीं है, आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद स्टोरेज में जाइए, स्टोरेज में आपको फाइल्स का ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें जाके आप अपने सारे फाइल्स देख सकते हो। लेकिन अगर आपको इतनी कीड़ी नहीं करनी तो एक और ऑप्शन है, आप सीधा गूगल फाइल्स डाउनलोड कर लो, फाइल्स बाय गूगल फाइल, जो भी मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये रहा आपका गूगल फाइल्स। इसमें आप अपने सारे फाइल्स को इजीली देख सकते हो, डिलीट कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो, प्लस शेयर भी कर सकते हो। तो शेयर इट जैसे चाइनीज ऐप का तो भाई फिर कोई काम ही नहीं रहता है। तो ये सब शेयरिंग वाले के लिए भी अच्छा है। तो इस फोन में आपको कॉल रिकॉर्डिंग के लिए कोई सिस्टम नहीं मिला हुआ है, तो ये चीज तो मुझे भी काफी खराब लगी। मैं तो पर्सनली नहीं यूज करता हूँ कॉल रिकॉर्डर, पर काफी लोगों को काफी इंपॉर्टेंट होता है कॉल रिकॉर्डर, तो इसमें दे देना चाहिए था, बट नहीं दिया। तो आपको एक थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा जिससे आप अपना कॉल रिकॉर्ड कर सको। तो कुछ थर्ड पार्टी ऐप्स मुझे पता तो है, बट मैं मतलब फुल्ली उन्हें रिकमेंड नहीं करता। आप ऐप्स के बारे में उन्हीं से पूछें जिनके पास एक्सपीरियंस हो यूज करने का, क्योंकि मैंने पर्सनली यूज नहीं किया है बहुत। एक है क्यूब ACR, एक है एप्लीकेटो का ऑडियो कॉल रिकॉर्डर। तो मतलब दोनों का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। भाई आपकी मर्जी, मुझे तो मतलब कोई एक्सपीरियंस नहीं कॉल रिकॉर्डिंग ऐप के मामले में, इसलिए मैं कंप्लीटली सजेस्ट नहीं कर रहा। मुझे बस सजेशन दिया गया कि ये दोनों अच्छे हैं, तो इसलिए बता रहा हूँ। तो बहुत लोग मुझसे पूछ रहे थे कि इसमें डुअल ऐप्स का सपोर्ट नहीं दिखा, मतलब डुअल ऐप्स कहाँ से यूज कर सकते हैं। तो भाई आपको सीधा सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में आपको एक एक्सटेंशंस का ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें आपको डुअल ऐप का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आप फेसबुक, मैसेंजर, व्हाट्सएप को 2 अकाउंट बना के यूज कर सकते हो, 2 ऐप्स, बट बाकी और किसी के ऐप्स का इस्तेमाल नहीं कर सकते। आपको एक दूसरा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। और फिर से मैं बोल रहा हूँ, मुझे ऐप्स के बारे में ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है तो मैं नहीं बता सकता। फिलहाल आप इन्हीं तीनों को डिफ़ॉल्ट में यूज़ कर सकते हो। तो अब लास्ट बट नॉट द लीस्ट, लोगों का कंफ्यूजन ईयरफोन से है। इसके मतलब बोल रहे कि ईयरफोन में लगा रहा हूँ तो मतलब आवाज़ इस कान में नहीं आ रही, माइक काम नहीं कर रहा है। देखो भाई, शुरुआत में मैंने भी जब ईयरफोन अपना इसमें फिट किया तो मेरा भी मतलब मुझे लगा क्या है, क्योंकि ये आप अच्छे से फिट नहीं कर रहे हो। इसे थोड़ा आप दबाओ, एक क्लिक की साउंड आएगी, जब तक वो ना आए तब तक दबाओ। थोड़ा ये टाइट है, आपको दबा के यूज करना पड़ेगा, तब आपकी ईयरफोन में माइक की भी आएगी, सब आएगी। तो आपको दबाना पड़ेगा। मैंने भी शुरुआत में अच्छे से दबाया नहीं था, बिना दबाए यूज कर रहा था, तो मुझे ईयरफोन का नहीं समझ में आ रहा था। बट जब मैंने दबाया तब ये प्रॉब्लम ठीक हो गई।
तो भाई यही थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। और मैंने इसमें मतलब गेमिंग से रिलेटेड कुछ अभी ऐड नहीं किया क्योंकि वीडियो काफी ऑलरेडी लंबी हो गई थी और मैंने सोचा कि गेमिंग से रिलेटेड कंप्लीट रिव्यू भी कर देंगे कल, जिसमें बेंचमार्क टेस्ट सब होगा, तो वो वीडियो कल आ जाएगी। बाकी भाई जिसने भी ये फोन लिया है ना, आप अपने आप पे प्राउड करो कि आपने किसी चाइनीज कंपनी को नहीं लिया, प्राउड रहो। एक एलजी की तरफ से अच्छा हुआ कि ऑप्शन भी मिल गया 20,000 में, ऐसा जो कोई और चाइनीज फोन बीट नहीं कर सकता। तो कॉन्ग्रेचुलेसन भाई लोग सबको, आप लोगों को भी कि आपने चाइनीज ब्रांड सपोर्ट नहीं किया। और चाइनीज के बारे आप मेरी पुरानी वीडियोस बस देख लो एक बार, जिसमें मैंने चाइनीज ब्रांड के बारे में क्या क्या कहा है, तो आपको खुद पता चल जाएगा। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आ गई तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे यार तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे कर दीजिएगा। बाकी देश को स्वस्थ रखिए, अपने आप को स्वस्थ रखिए, हमें भी थोड़ा स्वस्थ रखिए। इसी के साथ चलते हैं। जय हिंद, जय भारत।